नमस्कार मित्रों, आज़ादी का अमृत महोत्सव इस श्रृंखला में हमने एकल काव्य पाठ का जो कार्यक्रम आरंभ किया है, उसमें आज जिस कवि को मैं आपके सन्मुख प्रस्तुत कर रहा हूँ वो हैं डॉक्टर धर्मचंद्र विद्यालंकार, और ये समन्वित के उपनाम से भी लिखते हैं। और उनकी काव्य कृतियाँ जिनका उल्लेख बड़ा ज़रूरी लगता है वो 6 काव्य कृतियाँ हैं। निबंध संग्रह 10 हो चुके हैं और अभी निरंतर अनवरत लिखने का क्रम इनका जारी है। कहानी संग्रह भी इनके 8 जो हैं वो सामने आ चुके हैं। उपन्यास भी हैं 2, और कविताओं के क्षेत्र में भी इन्होंने बहुत ही स्तरीय रचनाएं अपने परिवेश को दी हैं। ऐसे विद्वान और सृजनशील व्यक्तित्व के लिए बेहतर यही होगा कि मैं आपसे उनको आमने सामने प्रस्तुत करूं उनकी कविताओं के साथ, और स्वयं आप आकलन कीजिएगा। उनका अभिनंदन, धन्यवाद। हरियाणा साहित्य अकादमी के सौजन्य से एकल काव्य पाठ कर रहा हूँ। शीर्षक है काव्य कलाप। सोचते हैं कुछ लोग वही बैठे हैं बस मचान पर। गज़ल है। सोचते हैं कुछ लोग वही बैठे हैं बस मचान पर, न उन्हें मालूम है कि सूरज पहुँचा है ढलान पर। दौलत और शोहरत कब किसकी ठहरती है सदा, देखो धूल उड़ रही है अब किरोड़ी मल के मकान पर। पतझड़ के बाद जब मौसम आया है बहार का, मलया नील भी तो सुस्ता रहा किसी और के मकान पर। एक दिन क्या नूर था उसके चेहरे का देख लो, काली राख में बदल गया जाकर मसान पर। वह इमारत वहाँ कितनी देखो बुलंद थी, खंडर खड़ा है अब उसी के साहिबान पर। इज्जत और इशरत भी सदा साथ कब रही, महल चमकते दिखते हैं अब भी अबान पर। जिस हवेली में हजारों रंग के फानूस थे, ताला पड़ा है आजकल उसके ही दलान पर। जिनकी कभी हुकूमत चलती जहां में थी, वक्त गुजारते हैं वही देखो अब सुनसान पर। जिनके चलने से धरा भी धमकती थी कभी, अब रौब चलता है कहाँ अपने दरबान पर। दौलत और शोहरत इज्जत जवानी भी देख लो, आना ही पड़ता है इनको ढलान पर। सरोवर का स्नान शीर्षक है। छोटी सी जिंदगी का यही रहा हिसाब, बच्चे लगते फूल से और पत्तियां लगी किताब। यूं तो भाया भी है मुझे सुंदरियों का श्रृंगार, पर लगा पुष्प पलाश सा देखो तो बिन प्यार। साहित्य सरोवर सरस है बहती निर्मल रसधार, अलंकार आभूषण लगे मुझे उपमा ही उपहार। शब्द शक्तियां स्वर्ण सम चांदी सा है अर्थ, शब्द शब्द समिधा लगा यह यज्ञ नहीं है व्यर्थ। स्वर का साधक हूँ नहीं गा न सका मैं गीत, फिर भी है संगीत से मुझको गहरी प्रीत। शब्द संपदा संचित रही है वाणी का आगार, यही परम वैभव लगा मुझको कोट अपार। चर्चा परिचर्चा लगी जुता हुआ जो खेत, खुलकर खेला हूँ सदा जग से रहा अचेत। शब्द शब्द में है बसे मन के उच्छल उद्गार, भाव सुमन खिलते यहाँ फलते विमल विचार। वाद और प्रतिवाद से सदा रहा संवाद, मन पर मैंने कव लिया भारी वाद विवाद। शब्द संपदा ब्रह्म है अक्षर और अनूप, साहित्य शिल्पी है छानते उनको जैसे सूप। कलित कल्पना कानन यही भरते भर भाव उड़ान, कविवर ही वे हंस हैं जो नित करते हैं स्नान। सरोवर है यही मिलता ब्रह्मानंद, कवि को विदकुल देख लो यहाँ पाते ब्रह्मानंद। मुक्तक। कोई भी रंग बदरंग कहाँ है, जो रंग जैसा है उसे वैसा ही रहने दो। हरे रंग को लाल क्यों बनाते हो, जो जैसा है उसे वैसा ही कहने दो। बेशक लाल रंग प्रतीक है हमारे त्याग और बलिदान का, तो हरा भी तो सरसाता है भूखो, वह भी द्योतक है
उसी के सम्मान का। सफ़ेद रंग निशान है शांति और सद्भाव का, वही देता प्रेम और सुरक्षा, प्रतीक भी है अपनाव का। सेवा का भी तो वही निशान है, देखो तो सही मेरे मित्रों, वह कितना उज्जवल और अम्लान है। वह कितना निर्मल और अमल है, मानो जैसे कि गंगा अविरल है। परंतु लाल रंग रक्त में क्यों कर लाता है नित्य प्रति उबाल। परंतु लाल रंग रक्त में क्यों कर लाता है नित्य प्रति उबाल। हरा रंग तो संपन्नता का ही पावन प्रतीक है, जबकि हरा रंग तो संपन्नता का ही पावन प्रतीक है। तो श्वेत वर्ण कबूतरों जैसा शांत सौम्य सटीक है। मुझे हरे रंग के तोते लाल मुर्गों से भले लगते हैं, मुझे हरे रंग के तोते लाल मुर्गों से भले भाते हैं। नीलकंठ भी तो विषधर व्याल जैसे ही सुहाते हैं, जबकि हरे रंग की फसलें फैलाती हैं हरा बितान। आखिर हर रंग का अपना ही रंग है, यह सबका सोचने का अपना अपना ही तो ढंग है। किसी भरे पेट वाले कवि को चांदनी का चांद सुंदरी के मुख सा सुंदर ही सुहाया था। जब पूछा गया था भूखे भिखारी को, तो वह बस उसे नजर रोटी ही आया था। ऐसे ही एक गुलाब का भी फूल था, वह भी नायिका का अधर कवि को कबूल था। जब पूछा था किसी नितान निर्धन को, तो उसको चुभा वो ऐसे जैसे कि सूल था। उसने कहा था यही कि यह किसी सेठ का ही गाल है, जो इतरा रहा है यहाँ, खाकर हमारा ही तो माल है। जब पूछा था एक योगी यति साधु फकीर को, उसने और भी बड़ा कर दिया था उस लकीर को। उसने कहा यह कहाँ कोरा सुमन गुलाब है, यह तो किसी परमहंस की आत्मा जनाब है, जो तो नितांत निर्मल और निर्विकार है। साधना की आँच में तप करके देखो तुम, यह सोने सी समुज्ज्वल साकार है। इसलिए सभी रंगों का अपना ही रंग है, सबके मन में उठाते हुए न्यारी न्यारी तरंग हैं। लाल रंग ओज और त्याग का ही प्रतीक है, तो हरा रंग सुहाता खुशहाली में ही सटीक है। श्वेत रंग निर्मलता और सेवा का ही निशान है, उसी से भरकर मानव बनते यहाँ महान है। नीलवर्ण दुख दहाका ही तो पावन प्रतीक है, नीलवर्ण दुख दहाका ही तो पावन प्रतीक है। दीन दलितों का वाचक वह तभी तो सटीक है। हरा रंग किसानों को बहुत ही भाता है, हरा रंग किसानों को बहुत ही भाता है, कारण वही तो स्वर्ण सस्यों को सरसाता है, कारण वही तो स्वर्ण सस्यों को सरसाता है।